क्या आपको पता है कि जो अपना 2000 रुपये का नोट है उसे बनाने में केवल 4 रुपये 18 पैसे ही लगते हैं और एक 500 का नोट तैयार करने में केवल 2 रुपये 57 पैसे लगते हैं और एक 200 का नोट केवल 2 रुपये 15 पैसे में बनकर तैयार हो जाता है और एक 100 का नोट 1 रुपये 57 पैसे में बनकर तैयार हो जाता है। मिरेकल गार्डन दुबई। इस गार्डन में भाई आप जाके देखो तो काफ़ी अट्रैक्टिव चीज़ देखने को मिलेगी। यहाँ पेड़ पौधों से मतलब काफ़ी अट्रैक्टिव शेप्स बनाई गई, लाइक टेडी बियर, एरोप्लेन और ब्रिज टाइप। भाई काफ़ी बहुत बढ़िया चीज़ें बनाई गई जैसे कि आप देख रहे हो। इससे बड़ी बात यह है कि इस गार्डन में 5 करोड़ फूलों के पौधे लगाए गए हैं और 25 करोड़ से भी ज़्यादा दूसरे पेड़ लगाए गए हैं। जैम कॉर्न मकई, जो कि दुनिया की सबसे सुंदर मकइयों में से एक है, जो कि अमेरिका में उगाई जाती है और इसका ये नाम मतलब इनके दानों से, शेप से, मतलब जो कि यार देख रहे हो इतनी कलरफुल मकई है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव है। यूलान मैग्नोलिया। पेड़ पौधे तो यार आपने बहुत देखे होंगे लेकिन इस तरह का फूल मतलब आपने बिल्कुल ज़िंदगी में कभी नहीं देखा होगा और जिसने देखा है तो काफ़ी अच्छी बात है भाई। ये मतलब फूल बिल्कुल एक बर्ड के आकार का है, मतलब बर्ड के टाइप का है। बिल्कुल दूर से अगर देखोगे आप बिल्कुल बर्ड लगेगा। एग्जाम्स का नाम आता है भाई, हर कोई बंदा मतलब टेंशन में आ जाता है। और इस फोटो को भाई ध्यान से देखो जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, जो कि हेनरी फिशर की है। इस बंदे ने एग्जाम्स का इन्वेंशन किया था। चीन दुनिया का सबसे पहला ऐसा देश है जहाँ पे एग्ज़ाम्स सबसे पहले लिए गए थे। क्या आपको पता है कि गूगल से हर 1 मिनट में लगभग 35 लाख क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आजकल जहां हमारे भारत में पेट्रोल डीजल की कीमतें आसमान छू रही हैं, वहीं एक ऐसा देश भी है जहां पेट्रोल की कीमत केवल 1.45 रुपये प्रति लीटर है और इस देश का नाम वेनेजुएला है। एलिफेंट रॉक, जो कि आइसलैंड के अंदर मौजूद है और इसका ये नाम मतलब इसकी शेप की वजह से ही पड़ा है, जो कि देखने में किसी एलिफेंट मतलब हाथी के आकार की दिखाई देती है और देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव भी है। क्या आपको पता है कि जो स्पेस में सैटेलाइट भेजी जाती है उसे मतलब स्पेस में भेजने से पहले उस पर गोल्ड की एक लेयर चढ़ाई जाती है ताकि उस पर जंग ना लगे। अगर वैज्ञानिकों की माने तो ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि स्पेस में काफ़ी खतरनाक रेडिएशंस मौजूद होते हैं, जिसके कारण जैसे ही सैटेलाइट स्पेस में जाएगी जाते ही ब्लास्ट हो जाएगी अगर ऐसा ना किया जाए तो। वीडियो अच्छी लगे तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट जरूर करना।